हाँ तो सर जी, क्या पढ़ाएंगे आप आज? आज घुइयां पढ़ाऊंगा, घुइयां। अच्छा, आज आप घुइयां पढ़ाएंगे, लेकिन घुइयां तो खाई जाती है। घूसा भी खाया जाता, खाओगे? अरे भाई साहब, वो क्या है, हमारा थोड़ा हाजमा खराब है तो हम घूसा पचा नहीं पाएंगे। अबे हट, एक तमाचा मारूंगा ना सारी हंसी निकल जाएगी तेरी, बहुत हंसने लगा है। अरे सर जी, कह तो दिया हमारा हाजमा खराब है, हम चांटा भी नहीं पचा पाएंगे, इतना भी आप नहीं समझ पाते हैं। सर अबे क्या हो गया? हमारे पास हाजमा ठीक करने का चूरन है, बताइए तो दे देंगे, बहुत काम करता है। जी, वो हम ये कह रहे थे, आप भी एक चूरन ले लीजिए। वो क्या है, आप क्लास में बहुत पॉल्यूशन फैलाते हैं, हम ये सब झेल नहीं पा रहे हैं। हम पॉल्यूशन फैलाते हैं? हाँ बिल्कुल, बहुत तेज फैलाते हैं। ऐसे बात करते हैं टीचर के साथ? यही सिखाया है तुम्हें तुम्हारे माँ बाप ने? अरे सर, आप इस बात को ऐसे भी बोल सकते थे ना, बिना मारने की क्या जरूरत थी आपको? अरे हाँ, तुमको बहुत हमदर्दी हो रही है उससे। हाँ तो हमारा जिगरी यार है, हमदर्दी तो बनती ही है ना। तुम्हारा जिगरी यार, हमदर्दी जताना है तो स्कूल के बाहर जताना, स्कूल के अंदर नहीं। काहे, स्कूल तुम्हारे बाप का है क्या? बड़े आए। थोड़ा कायदे में बात कर लिया करो, काहे से अगर हमारा खून खौल गए ना तो हड्डी तो तोड़ दूंगा, तुम्हारी हड्डी। हमारी हड्डी को आप बाजार का खिलौना समझ के रखे हैं क्या, जो हड्डी तोड़ देंगे? बड़े आए हड्डी तोड़ने वाले। अरे सर जी, हड्डी तो टूटी नहीं है। तुमको बड़ी हंसी आ रही है। अरे सर जी, हंसने से खून बढ़ता है, आप नहीं जानते क्या? अरे कुछ नहीं जानते, ये स्कूल पठार जाएंगे, बच्चों का खून चूसेंगे और फिर चले जाएंगे। हम खून चूसते नहीं, हम खून चूसते हैं, हम चूसते हैं खून। अब क्या बताऊं, बताना शुरू कर दूंगा ना तो दूसरा जन्म लेना पड़ेगा, बातें नहीं खत्म होंगी। कौन है बे, कौन ये सारा कोरोना वायरस कौन फैला रहा है? अरे सर जी, आप भी पढ़े लिखे हैं, लेकिन बुद्धि दो पैसे के भी नहीं रखते हैं आप। क्यों, ऐसा क्यों कह रहे हो? अरे थोड़ा सा खांस क्या दिया आपको, ये लगने लगा कि मुझे कोरोना हो गया है। कोरोना हमें नहीं है, कोरोना चाइना वालों को है, जो ये लोग ले कुकुरिया, ले बर्था, ले पड़िया, ले सियारी, ले लोखरी आदि आदि खाते रहते हैं। हाँ बेटा, वो तो सही है, लेकिन ये खांसना और जुकाम होना कोरोना वायरस के ही तो लक्षण है। अच्छा तो आप क्या कहना चाहते हैं, मैंने खांस दिया तो मुझे कोरोना वायरस हो गया? अच्छा, अगर अभी आपको खांसी आ जाए तो? खांसी होगी मुझे नहीं सकती है। क्यों सर जी, अब क्या कहना है आपका, हो गया ना आपको कोरोना? अरे ऐसी बात नहीं है भाई, वो थोड़ा बात करते करते थोड़ा कुछ गले में फंस गया था, इसलिए है। मुझे कोई कोरोना वरोना थोड़ी है। अच्छा, तो आप खांसे तो नो कोरोना, हम खांसे तो कोरोना। अरे ये तो गलत बात हुई, मेरी क्लास में जो रिप्यूटेशन बनी है वो तो आप खराब कर रहे हैं। अरे नहीं बेटा, वो क्या है ना कि जो ये बीमारी है वो आजकल बच्चों को ज्यादा हो रही है, इसलिए है। अच्छा तो फिर ये क्या है? महाराष्ट्र में 45 साल के एक टीचर हुए कोरोना का शिकार, कल उनकी मौत। अबे चुप कर साला, वकील बन गया, पूरा वकील, गवाह सबूत के साथ चलता है। हाँ तो आप जैसे भैया समझते नहीं है, तुम्हें प्रूफ के साथ समझाना पड़ता है। चुप, ये सब कोरोना की बातें हटाओ और चलो पढ़ाई की बातें करते हैं। जो कल मैंने याद करने के लिए कुछ दिए था तो याद करके लाए हो कि नहीं? अरे जो टीचर ने मुझे याद करने के लिए दिए था वो तो मुझे याद ही नहीं, चलो कुछ सोचना पड़ेगा। प्रिंसिपल आ गए, प्रिंसिपल सर आ गए। कहाँ प्रिंसिपल? अरे हट, मुझे डराते हो? मैं किसी से नहीं डरता है। अच्छा तो आप किसी से नहीं डरते हैं? रुकिए। अबे ये तू बार बार न्यूज पेपर कहीं निकालता है? अच्छा तो आपको मैं कुछ सुनाना चाहता हूँ। यूपी के एक स्कूल में एक अध्यापक को हुआ कोरोना, प्रिंसिपल ने धक्के मार मार कर बाहर फेंक दिया
अब उस टीचर का 2 महीने तक स्कूल में आना जाना बंद है और उसके घर में दाने दाने के लिए घोर तबाही मची है। अबे तुम्हारा मतलब क्या है न्यूज़पेपर छुपाने का? अरे सर जी, आप भी इतनी सी बात नहीं समझते हैं। आपने अभी खांसा, हाँ खांसा, और खांसी तो कोरोना की पहचान है। इसका मतलब आपको कोरोना है। अगर मैं ये बात प्रिंसिपल सर से बता दूं कि आपको कोरोना है तो वो आपको धक्के मारकर बाहर निकाल देंगे और फिर आपके घर में दाने दाने के लिए घोर अत्याचार तबाही मच जाएगी। नहीं बेटा, ऐसा मत करना बेटा, नहीं तो मैं रोड में आ जाऊंगा बेटा। ऐसा मत करना, नहीं करना बेटा। हाँ तो आप शेर हैं तो हम सवा शेर हैं, समझ के क्या रखे हैं आप हमको? मुझसे पंगा, जो मुझसे टकराता है चूर चूर हो जाता है। हाँ तो सर जी, आपको एक काम करना है। इस बार जो एग्जाम आ रहे हैं तो उसमें मेरे मैथ्स और इंग्लिश में 100 में से 100 नंबर आने चाहिए, नहीं तो। अरे हाँ बेटा, हाँ, मैं समझ गया। तुम्हारे मैथ में 100 में से 100 नंबर दूंगा, पर एक बात करना, प्रिंसिपल सर से मेरी कोरोना मतलब क्या खांसी वाली बात मत बताना बेटा। अच्छा बच्चा, माफ किया, जाओ जाओ जाओ।